दोस्तों, गुड मॉर्निंग। तो यार आज आ गया हूँ मैं, मतलब हमारी बाइक की सर्विस करवाने। ये देखो, ये सर्विस करवाने आया हूँ। तो देखते हैं अभी कितना नंबर होता है, कितनी देर लगती है। लेकिन ये देखो, ये बजाज का शोरूम है, दिख रहा है बजाज का शोरूम है। तो मैं आ गया हूँ इधर। अभी तो फ्री सर्विस है, लेकिन कोई मतलब कहीं से ऑयल निकल रहा है इसका, ये बाइक का ऑयल निकल रहा है, तो उसकी वजह से सर्विस करवाने आना पड़ा। अभी ही लिया था भाई। एक दिन लेंगे R15 और उसके साथ भी ब्लॉगिंग करेंगे, तब मज़ा आएगा यार भाई। तो यार चलो, बने रहो अपने ब्लॉग में। यार देखो गाइस, ये अपनी गाड़ी है। ये इधर से कहीं, यहाँ से कहीं और निकल रहा है। तो यार ये कब से बैठा हूँ मैं, लेकिन अपनी गाड़ी अंदर है। तो यार ये भैया भी कोई कुछ करते हैं। भाई मैं अभी सर्विस सेंटर में बैठा हूँ, मतलब ये वेटिंग रूम में, उसमें बैठा हूँ। अच्छा है वैसे तो, मतलब नींद पूरी हो गई मेरी, सो गया था अभी मैं। थकान हो रही थी तो मतलब बोर भी हो रहा था। तो ये देखो, मैं तुम्हें दिखाता हूँ। ये देखो, ये टीवी भी रखी हुई है, लेकिन क्या पता बंद है यार। और ये अभी पंखा तो ठंड की वजह से बंद ही है। और वो देखो, ये हमारी गाड़ी हो रही है, वो हमारी गाड़ी हो रही है। अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा, उसको हम दिखाते हैं। चलो आपको देखो, ये अपनी गाड़ी। वो कुछ आवाज़ आ रहा था, वो चेक किया। चेन ढीली थी। अबे यार, कर दिया। अच्छा, उसकी वजह से आवाज़ आ रहा था। वो काका बोलते हैं यार आवाज़ आ रहा था। मैंने बोला क्या हो गया। ये कितना अभी ही डलवाया था ऑयल, तो नहीं ऑयल अभी ही डलवाया था मैंने, फिर भी इतना टाइम 4-5 दिन हुए। नहीं सही है, देखो सही है। चेंज करना है कि नहीं करना है? करना है। ये यहाँ का बजाज का डालने का। ये भर दो मेरे को डब्बे में, अपनी गाड़ी में डाल दो। ये घोगम्बा से, घोगम्बा। ये भैया ने अपनी गाड़ी साफ करी है। ये भैया, क्या नाम है भैया आपका? क्या नाम है आपका? शाहरुख। मैं सीटी भी आपके पास ही करवाता था, पता है? हाँ, कहाँ गई? पड़ी है, नहीं रहे, पड़ी है, रोज चलती है। हाँ, वो काका लेके गए अभी, तो ये वाली गाड़ी लेके मैं आया। वो ऑयल फिल्टर चेंज करवा। ऑयल फिल्टर इसका तो नहीं करवाया। ऑयल फिल्टर ख़राब है, देख लो। सारा होता है ना। हाँ इसमें बराबर। तो अगर अच्छा है क्या, बिगड़ गया है, देख लो। ऑयल का चेंज करवा देना है, नया ऑयल डलवा है। अच्छा, चेंज कितने का आएगा? तो होगा 50 का आजू। कोई नहीं, डाल दो। तो नया ऑयल है, तो नए ऑयल के साथ क्या नया फिल्टर भी जरूरी है। हाँ बराबर, ये कंप्लीट है। बराबर। बिगड़े नहीं, ऐसा ना। ये ऑयल फिल्टर भी आता है, तो वो ऑयल फिल्टर अभी डालेंगे यार। नए ऑयल के साथ नया ऑयल फिल्टर, ऐसा बोला भैया ने। खैर ठीक है, डाल दो। पैसों की कमी तो वैसे भी नहीं है। ये अपनी प्लेटिना। अभी ये सब हमको नहीं पता चले यार, तुमको ही पता चले यूँ।
हमारा रोज का काम है ना। इसीलिए तो यार। अभी ये वाला ऑयल डाल। ये इसमें तो 10,000 किलोमीटर बताता। 5 करने हैं, 5 का पड़ेगा। कंपनी 10 5 पे करवा देते हैं, इसमें अच्छा रहेगा, इंजन भी कंप्लीट ना वो बात सही है। हाँ हाँ 10 पे तो फिर यार अच्छा नहीं चलेगा गाड़ी ऐसी। तो ये बजाज की कंपनी है? हाँ बेटी है सर। कब चालू कर किया ये? अब तो है, कंपनी से आता सामान वहाँ से ही। तो ये अपना ऑयल डलवाया। चिकास ज़्यादा रहती है। अच्छा तो 15 दिन बाद भी चेक करेंगे, ऐसा दिख रहा है। 4 दिन में पूरा हो जाएगा। हाँ वो तो है। अभी पहली बार यूज़ कर रहा हूँ, मतलब ये आगे काका ने यही वाला डलवाया था बजाज वाला, ऊपर पता नहीं। अभी देखते हैं यूज़ करके। ये तो शायद केस्ट्रोल ही होगा। भर गया पूरा? मतलब ये कम आता है, वो ज़्यादा आता है ऐसा? ना ये लीटर ज़्यादा, वो ज़्यादा खा लेगा। जो आता है ना डब्बा, लीटर ज़्यादा कंप्लीट। ज़्यादा तो लेवल देखना होगा या देख लेना देख रहा है। वाइट वाला कांच आता है ना, हाँ उसमें खबर पड़ जाती है। कैसे? कांच इसलिए रहता है, 2 कांटे रहते हैं ना, हाँ इनके बीच में 1 लीटर आता है। बराबर। तो ये अपना बढ़िया है अभी। हाँ मेन स्टैंड पर रख देने का, लेवल देख लेना बराबर। इसमें दो वाला पेज आता है। हाँ हाँ ये देखो गाइस, अपनी गाड़ी जहाँ देख रहे हैं, ये देखो ये कितनी आवारा लाश जैसे पड़ी है, पर इसका अभी मरम्मत चल रहा है। इसकी वजह से मतलब अगर एक बार मरम्मत हो गया तो फिर तो भाई तुम मतलब बोल ही नहीं पाओगे। ये अपनी गाड़ी पहली बार देख रहे हैं भाई, पहली बार देख रहा हूँ मैं अपडेट वाला। अपडेट का अपडेट के लिए तो लगाए, मतलब ये अपडेट हो तो फिर गाड़ी में क्या अपडेट क्लियर हो जाएगी गाड़ी। वायरस आते हैं ना वो वायरिंग के पूरा क्लियर हो जाएगा। अभी गाड़ी में से वायरस निकालने की प्रक्रिया चालू है, तो वायरस निकलने के बाद मैं तुमसे मिलने वाला हूँ। तो देखो यार, मतलब पहली बार ऐसा कुछ देख रहा हूँ कि मतलब एंटीवायरस का वो मशीन डाला है अपडेट के लिए। तो यार मतलब कुछ पता ही नहीं चल रहा है, ऐसा पहली बार ही देखा है। तो ये तो फिर फिक्स ही हो गया कि शोरूम में आके ही सर्विस करवाना पड़ेगा अपन को। तो यार गजब का है ये सिस्टम। अभी मतलब भैया चेसिस नंबर देख रहे हैं और अभी वापस से कंप्यूटर में जाएंगे, फिर कंप्यूटर में से फिर से निकालेंगे इसका वो, और फिर आकर वापस से करेंगे अपडेट। तो यार मतलब एकदम गजब वाली टेक्निक है यार, मस्त। अभी ये धुलाई के लिए आ गई है अपनी गाड़ी, तो धुलने वाली है गाड़ी।
मतलब ये देखो, ये मतलब पूरी कैसी लग रही है अभी गाड़ी, और ये चले इतना एक साथ space है। 3 गाड़ियां भी धुल सकती हैं। अभी पानी चालू हो गया है, ये तुम्हारे तो पूरा 1 घंटा मरम्मत करने के बाद इसको अब धुलाई के लिए लेकर आए हैं। तो अभी धुलाई हो रही है इसकी। ये भैया देखो यार, कितना मतलब गजब धो रहे हैं इसको, और मतलब इसको घिस घिस कर धो रहे हैं, वो भी साबु के संग। तो अभी ये देखो, अभी फुवारा चालू किया है। अभी ये इसका इतना स्पीड होता है यार भाई, कि मतलब हाय हाय पानी लग रहा है। तो मतलब गजब यार, बहुत फोर्स आता है इसका। वो भैया बोल रहे थे उंगली रखनी पड़ती है, नहीं तो खोपचा वोपचा कलर वलर सब निकल जाता है ऐसा। तो अभी 1 घंटे से मतलब इसकी धुलाई हो रही है, और फिर मरम्मत भी कर दी है इसकी। तो अभी इसका 100 टाइम का टाइम आ चुका है, लेकिन अभी ये सब मतलब जो भी साबुन वाबुन लगा है वो सब निकाल रहे हैं भैया। तो थोड़ा टाइम लगेगा। ये देखो यार गाइस, मतलब क्या चमक गई है गाड़ी अपनी, हाय हाय हाय। मतलब ये इसका बिल, और ये जो इसके अंदर ऑयल डाला वो इसके अंदर से ऑयल निकल, और ये ऑयल मैंने भर दिया है, अब मेरे साथ लाऊंगा। और अभी अपन गाड़ी चालू करते हैं। और वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो गाइस। ये देखो, अभी मैंने गाड़ी चालू करने जा रहा हूँ, और ये गाड़ी चालू करी, देखो ये, वाह यार, मतलब क्या आवाज़ आ रहा है भाई भाई, मतलब ख़त्म यार। और अगर मतलब वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। और देखो ये गाड़ी चमक रही है, वैसे मुझे भी चमका दो यार गाइस। थैंक यू।